अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये MH1212 का स्पीकर आया हुआ है न्यू मॉडल। तो इसका ये इशू है, जब इसको ऑन करते हैं बैटरी पे तो ये मसला कर रहा है। ये देखें, तो इसका ये मसला है। बिजली के साथ लगाते हैं तब थोड़ा करता है, जब आवाज़ ऊंची करते हैं बिजली के साथ चार्जिंग के साथ तब ही इसका इशू ज़्यादा बन जाता है। कभी कभी आवाज़ ख़राब करता है। तो ये सर्किट रिपेयर करते हैं। और किस तरह रिपेयर होगा, इसका सिर्फ बैक खोलेंगे, इसका सारा काम बैक में है। तो बैक खोल के आपको बताते हैं कि इसमें क्या इशू है। इसका ना इसी सर्किट में इशू है। इस सर्किट को हम खोलेंगे और इसको अभी रिपेयर करते हैं, आपको बताते भी हैं। ये एक छोटा सा इसका पॉइंट है और ये कभी कभार और भी मसले करता है, मतलब कि ऊंची आवाज़ के साथ या बहुत ज़्यादा अगर आवाज़ का इशू आए तो इसका यही एक ही हल है। ये इसका सर्किट हमने ओपन कर लिया। तो इसका इशू इसी जगह पर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जहाँ पर 12 वोल्ट वाला जैक लगा होता है, ये यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगी हुई है कैपेसिटर के साथ और कोयल और डायोड के साथ। ठीक है, ये रेजिस्टेंस है 4R7। ये चेक करें, 4R7। इस रेजिस्टेंस को आपने डायरेक्ट कर देना है आपस में, या ऊपर सोल्डिंग कर ले। अभी इसको हम डायरेक्ट करते हैं। तो ये आप लोगों को लाइव दिखा रहे हैं, कोई इसमें एडिटिंग नहीं है। सेम यही इशू होता है सबका। ये हमने रेजिस्टेंस डायरेक्ट कर ली, उसको हटा लिया है। ठीक है, अब इसको स्विच लगा के चेक करते हैं। जैके वगैरह सब लगा लेते हैं। तो ये आप देख के कोई चार्जिंग वगैरह पे नहीं लगा हुआ। इसको ऑन करते हैं, फ्रंट पे चेक करते हैं। अभी ठीक है, अभी इसको फिट करके भी आपको चेक करा देते हैं। तो ये साउंड बिल्कुल ओके है। ठीक है।